नमस्कार दोस्तों, मैं सीपी भद्री। आप देख रहे हैं ग्लोबल उत्तराखंड यूट्यूब चैनल। आज हम उत्तराखंड के मास्टर प्लान शहर नई टिहरी के टॉप में स्थित देवीधार पिकनिक स्पॉट की सैर करेंगे, तो आप मेरे साथ बने रहिए। आइए चलते हैं देवीधार पिकनिक स्पॉट, जो कि नई टिहरी शहर का बहुत ही रमणीक स्थल है। यह है पिकनिक स्पॉट का प्रवेश द्वार। इस जगह की समुद्र तल से ऊंचाई लगभग 1600 मीटर है। नई टिहरी मुख्य बाजार से इसकी दूरी लगभग 1.5 किलोमीटर है। सड़क से थोड़ी सी चढ़ाई चढ़ने के बाद यहाँ पहुंचा जा सकता है। यह नया रास्ता बनाया गया है। वर्ष 2019 तक दूसरे पैदल रास्ते से यहाँ पहुंचा जाता था। रास्ते में चलते हुए प्रकृति की सुंदरता को आप निहार सकते हैं। देवीधार पिकनिक स्पॉट का रखरखाव वन विभाग द्वारा किया जाता है। आप यहाँ जब भी आएं तो अपने साथ प्लास्टिक का सामान ना लाएं, और यदि आप लाएं तो अपने साथ ही उसको वापस ले जाएं। यदि आप चलते चलते थक जाते हैं तो यहाँ पर बेंच बैठने के लिए लगाई गई है। इस पर बैठकर आप थकान मिटा सकते हैं। पिकनिक स्पॉट में बच्चों के लिए खेलने के लिए झूले लगाए गए हैं, चाहे तो बड़े भी इसका आनंद ले सकते हैं। अभी थोड़ा और ऊपर चलना होगा। अक्सर लोग यहाँ सुकून के पल बिताने के लिए आते रहते हैं। ये अब हम पहुंच गए हैं सबसे टॉप की जगह। यहाँ बैठने के लिए उचित व्यवस्था है। प्रकृति के बीच बैठकर सुकून के पल बिताने का अपना ही मजा है। यहाँ पर अधिकांश चीड़ के पेड़ दिखाई देते हैं, जो ठंडक का एहसास कराते हैं। जब यहाँ बर्फ गिरती है तो यहाँ का नज़ारा देखने लायक होता है। उस दौरान यहाँ बहुत लोग पहुँचते हैं। यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता देखकर मन को बहुत सुकून मिलता है। यहाँ पास ही पंचदेव मंदिर भी दिखाई देता है। यहाँ महादेव सहित अन्य 5 देवी देवताओं की पूजा होती है। यहाँ हिमालय दर्शन करना एक अलग ही अनुभव प्रदान करता है। हिमालय की कई चोटियाँ यहाँ से दिखाई देती हैं, जो मन को आनंद से भर देती हैं। यहाँ से टिहरी बांध की झील के भी दर्शन होते हैं। साथ ही यहाँ से
भारत का सबसे लंबा झूला पुल डोबरा चांटी भी दिखाई देता है। एक तरफ हिमालय और दूसरी तरफ टिहरी बांध की झील का नज़ारा मन को आनंद से भर देता है। नई टिहरी शहर के दर्शन के लिए चंबा नई टिहरी सड़क मार्ग की ओर जाना होगा और अब आपको नई टिहरी के सुंदर दर्शन हो सकेंगे। इस छोटी सी यात्रा में हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत धन्यवाद।